ये आदमी नहीं चाहिए जो गाड़ी रिपेयर करता है, बाइक वगैरह। हाँ? तो दोस्तों क्या हाल चाल है, मैं आशा करता हूँ आप सभी लोग ठीक ठाक होंगे। तो दोस्तों आज है फ्राइडे और आज थी पूरी छुट्टी। तो आज मैं कहीं पे नहीं गया हूँ, सिर्फ जो है दिन भर से मतलब दोपहर तक सोया, तकरीबन 11 बजे तक सोया। उसके बाद उठ के नहाया धोया। उसके बाद जो है थोड़ा सा भी रूम में नेट का प्रॉब्लम चल रहा है, हमारा जो वाईफाई था वो भी ख़राब हो गया है, तो जिसकी वजह से जो है हमें प्रॉब्लम हो रही है। तो हमारे पास नेट वगैरह भी नहीं था, तो जैसे घर वगैरह में बात करनी होती है तो फिर नेट नहीं होता है तो प्रॉब्लम होती है। तो इसीलिए जो है मैं गया हुआ था वहाँ पर जहाँ मतलब काम करता हूँ, तो वहाँ पर वाईफाई है, तो ज़्यादा दूर नहीं है। तो वहाँ पर जा कर के मैं जो है गया हुआ था, तो वहाँ पर वाईफाई वगैरह थोड़ा सा घर पे बात करनी थी, यही सब करना था, तो वहाँ पर जा कर के कर ली है। तो बाकी सब हो गया है। तो एक भाई साहब जो है बहुत दिनों से मेरे पास कमेंट कर रहे थे कि भाई जो है मतलब बाइक रिपेयरिंग के विषय में बताओ। उनका नाम है भाई रोहित कुमार। ये जो है बहुत दिनों से मतलब कमेंट कर रहे थे, मेरी हर वीडियो में कमेंट कर रहे थे कि भाई जो है बाइक रिपेयरिंग के विषय में जो है कुछ बताओ कि यहाँ पे कौन सी बाइकें चलती हैं, कौन सी बाइकों का काम होता है। तो आज का वीडियो जो है मैंने इसीलिए बनाया है और भाई के लिए बनाया है, क्योंकि भाई जो बहुत दिनों से मेरी हर वीडियो में कमेंट करते हैं। तो वीडियो के साथ बने रहिए और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। और तो हो सकता है कि जो है आप लोगों को थोड़ा वीडियो अच्छी लगे। तो वैसे भाई साहब एक ही हैं जिन्होंने जो है कमेंट किया कि भाई मुझे बाइक मैकेनिक चाहिए, लेकिन अगर किसी ने पूछा है तो उसका जवाब और उसके लिए जो है वीडियो ज़रूरी बनाना होता है। तो चलिए गया हुआ था, तो आइए वहाँ का वीडियो कुछ दिखाते हैं आप लोग को कि यहाँ पर जो है कौन कौन सी बाइक वगैरह चलती हैं। तो वीडियो के साथ बने रहिए, वीडियो का अंत तक जरूर देखिएगा। भाई जितने भी लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो, बेल आइकन को भी दबा दो, ताकि जब भी मैं यहाँ से कोई ऐसी ही वीडियो आप लोग को शेयर करूँ तो आप लोगों तक पहुँच जाए। तो चलिए चलते हैं और वहाँ पर जाने के बाद आप लोगों से मिलते हैं, ठीक है। तो चलिए। तो भाई ये देखो कुछ ऐसी बाइक है यहाँ पे, मतलब जो है ये बाइक चलती हैं। तो ऐसा नहीं सारी यही हैं, और दूसरी वाली भी हैं जैसे जो इंडिया में चलती हैं वो भी हैं। तो अभी मैं वो भी आप लोगों को दिखाऊंगा। पहले आप लोग ये देखिए जो यहाँ पे मतलब जैसे जो ये सर्विस सेंटर या शॉप है, तो उसमें जो चल रही है सारी इस तरीके की बाइकें खड़ी हुई हैं। वो पीछे भी खड़ी हुई हैं सारी बाइकें, और ये इधर इनका कुछ मतलब अपना जो है वो सर्विसिंग वगैरह के लिए हर चीज़ जो है वो बाहर रखी हुई है। और बाकी कुछ ये बाइकें खड़ी हैं बाहर की, तो मैं बाहर का ही आप लोग को दिखा रहा हूँ। और भाई उसमें काम भी कर रहा है। तो मैंने से पूछा कि आदमी मेरे को नहीं चाहिए, तो मैं आपको बताता। तो वो बोला कि मेरे को नहीं मानता है। तो बस भाई ने जो कमेंट किया था उसी के ऊपर ही बस ये वीडियो है कि यहाँ पर कौन कौन सी बाइक वगैरह चलती हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कुछ ऐसी बाइक है, और सबसे प्यारी तो मुझे यही बाइक है, ये ज़बरदस्त। तो आप देख सकते हैं ज़बरदस्त बाइक है भाई।
तो हाँ भाई लोगों, देखिए कौन सी बाइक यहाँ पर चलती हैं। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ यही बाइक चलती हैं, यहाँ पर चलती हैं होंडा की भी बाइक चलती हैं और बजाज की भी बाइक चलती हैं। तो 3 साल पहले जब मैं नया नया आया था, मतलब जिधर देखो उधर पल्सर होती थी, लेकिन अभी जो है कुछ और नए मॉडल में अच्छी से अच्छी बाइकें मिल गई हैं, आ गई हैं। तो इसीलिए जो है यहाँ पर जितने भी मतलब डिलीवरी वाले हैं, जितने भी रेस्टोरेंट हैं, या फिर जितने भी कैफेटेरिया हैं, या जितने भी मतलब डिलीवरी वाले मतलब जैसे पोस्ट ऑफिस वगैरह इनमें होते हैं ना, तो ये सब जो है अभी जो है मतलब न्यू न्यू बाइक्स आने लगी हैं और सस्ती भी, उतनी ज़्यादा महंगी नहीं यहाँ के हिसाब से। तो अभी नई नई ले लेते हैं, क्योंकि इनकी जो जितनी भी बाइकें होती हैं उनमें 4 से 5 साल का वारंटी भी होता है। और नई बाइकों में तो नई बाइक उतनी जल्दी मतलब ख़राब भी नहीं होती है, प्रॉब्लम भी नहीं होती है। तो इसीलिए जो है नई बाइकें ही मतलब यहाँ पर ज़्यादा चलाते हैं, पुरानी बाइक नहीं चलाते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा यही सब है। तो होंडा की भी बाइक आप लोग दिखाऊंगा। तो पल्सर वगैरह भी चलती हैं, कम चलती है, लेकिन होंडा की बाइक जो है इस समय बहुत ज़्यादा चलती है। नॉर्मल में जैसे अपने हम लोग चलाते हैं तो अच्छी वाली बाइक है, मतलब नॉर्मल में, मतलब जैसे अभी आप लोगों ने देखी इस वीडियो में, ये वाली नहीं, नॉर्मल में जो अपने यहाँ मतलब आम लोग चलाते हैं वो बाइकें भी यहाँ पर चलती हैं, सिर्फ उन्हीं जगह पे जैसे कि डिलीवरी वगैरह करनी है, होटल है, रेस्टोरेंट, इन सब जगह पे चलती हैं। तो ऐसा नहीं कि सिर्फ यही बाइक चलती है, वो बाइकें भी चलती हैं, ठीक है। तो मतलब सैलरी, अभी इसकी सैलरी के बारे में क्या है, सैलरी जो है भाई ने जैसे बताया कि 3,000 4,000, लेकिन जब अगर आपको ये बाइक रिपेयरिंग के विषय में मालूम है तो आपको सैलरी इतनी मिल सकती है, 3,000 4,000 तक भी मिल सकती है, कि भाई ने अभी जो है बताया ये। तो लेकिन मेरे हिसाब से अगर आप नए हो तो आपको शायद 1,500 से 2,000 तक ही मिलेगी, क्योंकि यहाँ का एक्सपीरियंस भी आपको जो है एक्सपीरियंस यहाँ पर जो है आपको ज़रूरी होना होता है। अगर आपके पास यहाँ का एक्सपीरियंस है तो आपको जो है सैलरी ठीक ठाक मिलेगी। अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो 1,500 से 2,000 तक ही आपकी शुरुआत होगी। तो मैंने जो है यहाँ पर पूछा था, तो भाई एक ही हैं जिन्होंने कमेंट किया था, तो मैंने पूछा था कि हो सकता है इनके पास अगर जगह होगी तो जो है भाई को बता दूंगा, लेकिन जो है यहाँ पर भाई की हेल्प भी हो जाएगी। तो यहाँ पर उनके पास जगह नहीं थी, तो अगर आपको अप्लाई करना है तो कहीं से आप किसी ऑफिस से अप्लाई कीजिए। तो इसके पास तो जगह नहीं थी, अगर होती तो मैं आपको बताता। तो उनके पास तो जगह नहीं थी। तो चलिए आप जो है कहीं और से अप्लाई करिए, आपको ठीक ठाक सैलरी मिल सकती है अगर आप अच्छे से काम जानते हो। तो यहाँ पर आएंगे, एक्सपीरियंस होगा, आपको और भी अच्छी सैलरी मिल जाएगी।